ਹੁਣ ਕੜਾਈ ਦੇਗੀ ਨਾ ਤੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਹੀ ਦਿਖਾਏ सखी दरबार तो सारी रोटी तो बन रही है ना। एक दिन रहते ही हो ये ले दोस्तों नवा के होंडा में गिद्दे आज मेरे दोस्त आया ना कि मेरे को ले जा रहा था जरा मियाँ वाली फिर टुरो मैंने मियाँ वाली जो फिर क्यों आए बैठे होंडा गिना ने ते घर खड़े ना वाला हो बड़ा बाऊ उठाया ढूंढा इन्हें त्यान आगे शागे चलवाए थे भजाया थे मजा कीता था शरे बस ना सखी दरबार तो सारी रोटी तो बन रही है ना कढ़ाई पतरे रे क्या कढ़ाई बननी है होंडा सा को बड़ा मजा कीता है मैं तो यार हूं रोटी खा क्या ना पिया तुम रात की दे कढ़ाई ते अल्लाह ने बंदे ना ना मामा भावे देसी पे करना सादी आई ते कढ़ाई बननी असा होर भाई नहीं थे सादा चिड़ियां लखाने सीधी गल हो भी पर तुम टोर ਹੁਣ ਪਤਰੇ ਦਾ ਕੋ ਖਾੜਾ था तो भले न भूखे बते हां ए तो जाती होंडा ही गिन गयो मेरे को तो कढ़ाई दे देते चट्टी में ना खलवेना मामा 3 लाख ना जो होंडा के दे था 1500 2000 तो नहीं मार वेना तैयारी बना जो विना असा चल शुरू कर 3 लाख पहली की दे होंडा की दे 6 लाख भरी पे 1000 थाती दुआ 3000 भर नहीं पतरे पेलो एदा होंडे मजा कीता है होंडा तो तू चेक कर ना मारा 3 जो लाख ना भरे तो ना था 2000 ते तू नहीं मरना घरों पता नहीं दाल खा के आएंगे कैसे वेने तो कोई सा को तू खलवा बोतला पिलवा उस तो बाद कोई चिकन मरवा जो चिकन डिनर में रहने हो हां पतरे रोना भाई चिकन डिनर में रहने ते वते ना को खलवे ने नाराज ही नहीं कर सकने पुलिस वाले को आज खलवे ने चिकन डिनर आई दे बात लाग गई ये दे होने ना आवाज बड़ा मजा करे मजा कीता मैं तो आखने में कढ़ाई खलवा था को इन्हें नखवा नहीं ने बाबा ने मजा करा खा छोटा ठगा गई हला हां लेकिन चंगी शायद जलेबी की तरह के खा लाजमी ए भाई सिरो होंडे की आवाज कण कढ़ाई खाने ने मेरे को लो ते रेवे ना हां पी थी जोड़ा पे है ना बस तू था को कढ़ाई खलवा रे तेरा पीरा ठीक है शायद बा उठ लो वेने आप निकी जरी जिंदगी ये हाँ चल चाओ बाओ वेने पता लग सी छोरो वेने ना को कढ़ाई खलवेने ते नपे मोबाइल ना मोबाइल लपा गई बाओ बड़े बेशरम ते शरारती हैं मेरे दोस्त यार बड़ा तंग कीता ने भाई सा को आज खाड़ी खाड़ मैं आखा चलो आज तक को चिकन डिनर विद 0 किल करवाना मतलब गल है कि भाई तुसा पैसे ने दिवाए ते मैं तो को कढ़ाई खलवाने ना ते चल पया भाई अपनी मंजिल नहीं ओढ़ वेने पया सखी दरबार दाऊद खैर वाले होटल ते उत्थे वान किनो को मैं कढ़ाई मरवेना ते खाने बहु ने ना को रजावना बड़ा औखा है लेकिन की करा रजावना ते है ना को ए हवा की ते यार तोड़ चंगे ट्रक ते ले नहीं देता यार रे गेन किथों मुड़ा पर दे गेन नहीं तेरा जो हां है ही कौन चल चढ़े देखने पाया वन व्हीलिंग करके चढ़े यार ए भाई असा छोरो रोड ते चढ़ गया बाने पे तो सखी दरबार ते वा मिलता तो आप ट्रैफिक की देख सकने हो बहुत सारी ट्रैफिक थी भाई जीटी रोड ते चढ़ गया लेकिन सारे पई ख्याल ची बड़े होटल भला शरारती बच्चे ये आखने खसा था VIP होटल तो खसा ओ इथों तक खसा ना इन्हों को होटल लिखलान भाई थाइयों खवा लेकिन इन्ना आखे ना ते चल पाया अपनी मंजिल नहीं और आखिरकार भाई सफर तय करके ते पहुंचाया होटल ने विच बाने ते वथा भाई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह असा ये सखी दरबार ते पहुंचाया तो बाग ऑर्डर देतो है जिन ऑर्डर आने ते वाता को सूरत हाल लेकिन था अल्लाह कीते बचा ठीक है वो खतरनाक रोड है ठीक है ये रोड तो ऐसा आया ना चा चू वेनी पे इतना रश है थे पुलिस वाले ने दवाइयां नाल पहुंचाया दामन आ रहे थे होने को चाबी लागी ना लाग लाया हूं लाला मेरा भाई कहले दे डा के लगने मेरा भेजो खराब है लाग तो बगैर छोड़े ना ए भाई होना ना चिड़िया ला खाने मका आधा किलो बनवेने आ कि ना आधा किलो को छोड़ आखिर किराए पा बनवा जो चिड़िया ला खाने मैं आका ठीक थी ये पुलिस ने चिड़िया ला खान तो को दिखलो सा भाई देख कितना खान है हां पते 2 साल पहले में ते डा का पढ़ाई कोशिश कोने हुंटा मीर थी गया हुन त लाल 10000 रुपया को सही गाल है उस्ताद हां बस ये रोट यासी तो को देख लेंगे माशाल्लाह पतरे टमाटर खा रहा टमाटर ते छाड़ गई मामा होनी है जिन टमाटर इसी तो भेजा रल गया है ये तो जाती यार इसे बड़ा मजा करे नहीं ये तो जाती है पतरे रहता तो काम जो ही है खाता है
पतरेला ने चिड़िया लखावने उन्हें को खाना दिखाए ते करे ने केन कढ़ाई ना हुन कढ़ाई देगी ना ते थोड़ी देर बाद ही दिखाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं तो भाई भले ना बात की ते दू चिड़ियां खानियां पईयां चिड़ियां ना खाण तो को मेरे खिलावा ए चिड़ियां खानियां ए चिड़ियां शोदियां खानियां पईयां चिड़ियां ना खाण आई ना मैं तो भले ना रात की तो बैठा पतरीन एक दिन रहते ही हो ये ले ये क्या हाल कर थटने हो यार मेरा रहता है मेरा ही पी गया आपने शना या पैसा भी ना बनाओ या तो कितना सुकून है यो कजेले लगने तो भेज ही रहा लेने तो का सुकून आना नहीं सुकून गिद्धे बगैर हुन वल्ले वेने घर नहीं ते अपना हाँ ये तो खुश खुश आने पहनते मैं जरा थोड़ा जा परेशान हाँ पता नहीं क्यों बाय बाय।